Today we will discuss a topic which is very commonly talked about. बहुत ही कॉमन टॉपिक है क्रैकलिंग, जो हम लोग हाथ ऐसे गर्दन करते हैं, हाथ करते हैं, क्या ये करने से अर्थराइटिस होता है या नहीं, उस बारे में हम लोग बात करेंगे. वेदर क्रैकिंग योर नकल्स, क्रैकिंग योर नेक कैन लीड टू अर्थराइटिस. सो बेसिकली ये एक मिथ है, इट इज़ रॉन्ग. क्रैकलिंग हैज़ गॉट नथिंग टू डू विद अर्थराइटिस. ये उंगलियां ऐसे करने से अर्थराइटिस नहीं होता है. अर्थराइटिस होने के बहुत सारे कारण हैं. एज रिलेटेड अर्थराइटिस, इन्फ्लेमेटरी अर्थराइटिस, इन्फेक्टेड, ट्रॉमा, तो ये सारे कारण हैं अर्थराइटिस. सिर्फ ये करने से अर्थराइटिस नहीं होता. ओके, थैंक यू.